सो गाइस, ये है वर्लपूल का टॉप लोड वॉशिंग मशीन, जिसमें प्रॉब्लम ये आ रहा है कि चलते ही बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है। स्पिन में आवाज हम इसको स्पिन में लगा लेते हैं। स्पिन सेलेक्ट करके मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें क्या फॉल्ट है। जस्ट थोड़ी देर में स्पिन मोड से स्टार्ट हो जाएगा। ये देखिए, साउंड आना स्टार्ट हो गया। ये प्रॉब्लम कुछ ऐसा टाइप से साउंड आ रहा है। आप अब इसका मेन आपको रीज़न बता रहा हूँ। हमने इस पे कैपेसिटर चेंज करके देख लिया, 3-4 कैपेसिटर, उसमें भी नहीं चला। कैपेसिटर इसमें जल जा रहा था। फिर हमने क्या किया, इसका मोटर भी चेंज करके देखा। मोटर में भी, नए मोटर में भी वही प्रॉब्लम आ रहा था। तब जा कर के इसका जो फॉल्ट है वो है इसका पीसीबी, जो कि पीसीबी इसको जो सही करंट है, रनिंग स्टार्टिंग में जो करंट एक एक सप्लाई जाना चाहिए वो दोनों डायरेक्ट रनिंग स्टार्टिंग में करंट फ्लो कर रहा था, जिसके कारण ये जो मोटर है वो बहुत ज़्यादा साउंड कर रहा था और वाइब्रेशन के कारण घूम नहीं रहा था। तो हम क्या करेंगे, अब इसका जो पीसीबी है वो चेंज करेंगे। यहाँ से लॉक, एक काम करो, चलो दिखाओ, बना रहे हो? यहाँ से ऊपर। पास करो। दोनों एक ही मॉडल का सेम पीसीबी है, जिसको मैंने ऑर्डर करके मंगाया था। आपको किसी भी जैक में परेशानी नहीं होगी, क्योंकि सब जैक अपनी अपनी जगह में फिट होगा। तो दिखाओ था। ऐसे शूट करूँ।
ओके। चला के देखो, चल कैपेसिटर चेंज कर लेते हैं। पहले चला के देखो ना, फिर बोलो। अब स्टार्ट करके देखते हैं। देख नहीं रहे हैं। तो गाइस अब वॉशिंग मशीन फ्री चल रहा है, मोटर पे साउंड नहीं है, स्ट्रक हो रहा है। अब मशीन में ज़रा सा भी वाला आवाज़ नहीं आ रहा है, मशीन का मोटर एकदम फ्री चल रहा है। तो जो हमारा जो मोटर का प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो चुका है। तो दोस्तों अगर जब भी ऐसा प्रॉब्लम फेस करेंगे तो आप इस मेथड को ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। इसमें सिर्फ पीसीबी का इशू रहता है, जो कि रनिंग स्टार्टिंग को सप्लाई देने के कारण मोटर ऐसे रिएक्ट करता है। तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों अगर आप भी फ्रिज एसी वॉशिंग मशीन के अलावा और भी कोर्स सीखना चाहते हैं तो हमारे इंस्टीट्यूट में आकर के सीख सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए आप डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिए, आपको वहाँ पर लोकेशन और डिटेल सारी जानकारी मिल जाएगी।